आज हम नया वीडियो देखने जा रहे हैं। इसमें ये जो बीजीएस सिस्टम की जो आईसी है वो कैसे निकालना है वो आज हम सीखने वाले हैं। कोई भी आईसी निकालने से पहले आईसी के ऊपर या एक तो डॉट रहेगा या उसके ऊपर नाम रहेगा। वो डॉट या नाम किस साइड में दिया है वो सबसे पहले याद रखें निकालने से पहले, क्योंकि लगाने के टाइम में वो डॉट या नाम जिस साइड में पहले होगा वो साइड में आने को होना। अगर ऐसी गलत लग गई तो वो काम नहीं करेगी। बराबर, ये पहले हमें ध्यान रखना है। कोई भी ऐसी निकालने से पहले उसे पेस्ट लगाए, आईसी के ऊपर पेस्ट लगाए। ओके, पेस्ट लगाने के बाद ये जो हार्डगन की सेटिंग है, हार्डगन की सेटिंग में एयर 2 पे रखना है और हीटर 300 पे रखना है। छोटी आईसी होगी तो, और अगर बड़ी आईसी होगी तो ये 450 तक रखना है। आज हम छोटी आईसी निकाल रहे तो इसके लिए 300 ठीक है। ओके, उसके बाद बटन स्टार्ट करें। और ये आईसी जब तक निकलती नहीं तब तक उसे हिट दे। एक चिमटे से आईसी को ऐसे पकड़ के रखें। गन आईसी के आजू बाजू चारों तरफ घुमाए। स्टार्ट केलं जीव घेते निघत नाही, एवढा वेळ नाही लागत। निघाली का? चालू होता ना व्हिडिओ?